बसिथिले अतिथि हठात लागिला निया नयागढ़ भापुर उत्कर्ष भापुर महोत्सव और पल्लीश्री मेलार अंतिम दिन में एभली अभावनीय दृश्य देखा मिली। सभा आरंभ बाण फुटाइबा बेले से अग्निकांड घटी महोत्सव मंचरे लगी भापुर उत्कर्ष भापुर महोत्सव और पल्लीश्री मेला निया लगी भयभीत हो जाते समस्त अतिथि। घटनास्थल में उपस्थित थिबा फायर टीम निया को आयत्त करथिले। मंचरे अतिथि थे नयागढ़ जिलापाल मधुमिता रथ, अतिरिक्त जिलापाल रोजिना दास, अतिरिक्त एसपी सुभाष पंडा, भापुर ब्लॉक उपाध्यक्ष गयाधर परिड़ा एवं स्थानीय खंडपड़ा विधायक दुष्मंत कुमार स्वाई। विधायक दुष्मंत कुमार स्वाई स्वागत भाषण देउथिबा बेले हठात बाण निआरे मंचरे लागिगला। निया को देखि भयभीत होइतिले अतिथि एवं महोत्सव देखिबा पई आसिथिबा लोक माने। ये होची से चित्र जेतेबेले चलीथिला सभा कार्यक्रम चलीथिला एवं एही समय हठात हुत होई जलिला निया एवं ए निया बाणरू लागिथिबा कथा कुहा जाउची। अर्थ निमिषक मध्यरे जो भाव में बाण फुटिबा बाण झुला पड़ी एही निया लागिथिबा कथा कुहा जाउची। एहा परे समस्त भयभीत होइतिले। जदिओ से पाखरे थिबा अग्निशम कर्मचारी माने संगे संगे निया को आयत्त करथिले, किंतु एही समय भितरे लोक माने भयभीत होइतिले एवं समस्त विचलित होइतिले। महोत्सव देखिबा पई अनेक लोक रुंड होइतिले। एहा भितरे किंतु अतिथि बसवा समय भाषण देवा समय निया लगी जाइथिला। भापुर महोत्सव और पल्लीश्री मेलार अंतिम दिन में एभली अभावनीय दृश्य देखा मिलता। ये हूँ से चित्र पल्लीश्री मेला भापुर पल्लीश्री मेलार जो भाव निया लगी नयागढ़ भापुर उत्कर्ष भापुर महोत्सव और पल्लीश्री मेलार अंतिम दिनर ये हूँ दृश्य। अर्थ एभली अभावनीय दृश्य देखा मिली। सभा आरंभ होला, सभा आरंभ पूर्व बाण फुटागला एवं बाण फुटाइबा समय बाणरू अग्निकांड घटी महोत्सव मंचरे लगी भापुर उत्कर्ष भापुर महोत्सव और पल्लीश्री मेला लेखार निया लगी जाइथिला। किंतु भयभीत होइतिले समस्ते अतिथि माने भयभीत हो जाइथिले। घटनास्थल में उपस्थित थिबा फायर टीम संगे संगे निया को आयत्त करथिले सत, किंतु मंचरे थिबा अतिथि माने भयभीत हो जाइथिले। मंचरे अतिथि भाव रहिथिले नयागढ़ जिलापाल रहिथिले, अतिरिक्त जिलापाल रहिथिले, अतिरिक्त एसपी रहिथिले, भापुर ब्लॉक उपाध्यक्ष रहिथिले एवं खंडपड़ा विधायक दुष्मंत कुमार स्वाई मध्य रहिथिले। एवं समस्त अतिथि उपस्थित जेतेबेले विधायक दुष्मंत कुमार स्वाई स्वागत भाषण देउथिले से बेले हठात बाण निआरे मंचरे निया लागी जाइथिला। निया को देखि भयभीत हो जाइथिले अतिथि माने एवं महोत्सव देखिबा पई आसिथिबा लोक माने मध्य भयभीत हो जाइथिले। परवर्ती समय निया को आयत्त करा जाइथिला। समय